यहाँ तक टकरा रहा है, ब्रेक से नीचे वाला पकड़ेगा, ड्रम कितना होगा। ये स्प्लेंडर मशीन से तैयार किया हुआ है ये कैमरे लगे बिल्कुल एक्यूरेट। पता कैसे लगेगा ड्रम आउट है या क्या मसला है आपको, बस धीरे चेक करने के लिए डायल इंडिकेटर से चेक होगा। पूरा आधा मिलीमीटर ड्रम आउट है भाई, पूरा आधा मिलीमीटर। सही है। ये जो पूरा फाइनल मशीन होती है ना, उस पर कट लग गया है ड्रम को, और हमने इस पर पूरा स्पेंडर तैयार किया है। पहले हम उसको चेक करते हैं, ये हमारा 0 बता रहा है ड्रम कितना होगा। आधा